आज एक दोस्त ने एक सवाल भेजकर मुश्किल में डाल दिया। कहता है कि बड़ी अच्छी अच्छी पोस्ट करते हो, मोटे मोटे लफ्ज इस्तेमाल करते हो, ये बताओ कि इस सवाल का क्या जवाब है कि इंसान ने पैसों के मुख्तलिफ नाम रखे हुए हैं। मसलन इबादतगाह में से नजराना कहते हैं, स्कूल में से फीस कहते हैं, दुकान पर इसे कीमत कहते हैं, शादी में से जहेज कहते हैं, किसी को वापस करना हो तो उधार कहते हैं, हुकूमत को देना हो तो टैक्स कहते हैं, अदालत में से जुर्माना कहते हैं, मुलाजमत खत्म हो तो इसे पेंशन कहते हैं, दफ्तर दुकान या कारखाना से मिले तो तनख्वाह कहते हैं, बैंक से ले तो कर्जा कहते हैं, वेटर को दे तो बख्शिश कहते हैं, इख्वाकार को दे तो तावान कहते हैं, किसी गलत काम के एवज लें या दें तो रिश्वत कहते हैं। पैसे को हम इतने सारे नामों से पुकारते हैं। तो फिर सवाल यह है कि कोई शौहर अपनी बीवी को जो पैसे देता है उसे क्या कहते हैं? कोई है जो इस सवाल का जवाब बताकर दिमाग की बत्ती रोशन करे? और जिस जवाब को भी सबसे ज्यादा लाइक मिले उसे हाईलाइट किया।